हाल है, पेड़ गिर गया है। देख रहे हो कैसा पेड़ गिरा है। पेड़ गिरने से कितना, देखो गाड़ी भी दब गई है बेचारी। ये हालत ख़राब है, देख रहे हो हालत। ये बम्बई की हाल में है। 1 घंटे की बारिश में ऐसा हो गया, पेड़ वेड़ सब गिर गया है। बीएमसी वाले पता नहीं क्या करते हैं, ध्यान नहीं रखते हैं कि पेड़ को पहले से सीधा कर दूँ, छिनगा दूँ, उसको कटिंग कर दूँ, गिरने लायक है, वो नहीं करते हैं। देख रहे हो ऐसी हालत है बम्बई में। देख रहे हो टैक्सी वाला पैसा दब गया है।